तो हेलो दोस्तों, आज मैं बजीज पैरेट के लिए पुदीना लेकर आया हूँ। मैं केज में धरने वाला हूँ दोस्तों आज पुदीना, और मैंने केज में धर दिया है पुदीना। मैं अपने बजीज देखो कैसे मटकी में से निकल के आ गए हैं पुदीना खाने के लिए हमारे बजीज, और मुझे तो काफी ज्यादा अच्छे लग रहे थे। इसके बाद मैं बजीज की ब्रीडिंग प्रोग्रेस दिखाऊंगा दोस्तों आपको। अब हम चल दिए मटकी की तरफ। जैसे ही मैं मटकी में पहुंचा, देख ही सकते हो फीमेल ने एक एग दे दिया है। फीमेल फिर दोबारा से मटकी में चली गई, दोबारा से ब्रीडिंग करेगी। इनके बाद में नीचे वाले बजीज थे जो हमारे, उनके पास आ जाता हूँ। ये भी पुदीना खा रहे हैं और ये भी अच्छी, ये भी ब्रीडिंग कर लेंगे और 2 महीने बाद ये भी अभी ब्रीडिंग करेंगे। इनकी मटकी लगाएंगे हम 2 महीने बाद। और इसके बाद दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आए, एक लाइक और एक सब्सक्राइब।